आयूर्वेद अपनाई, स्वास्था अपनाई आयूर्वेद एक ऐसी चिकित सा पदती है, जो रोगों को जड़ समेत खतम करती है हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल वनस्पती दर्शन और फायदे में हम आपका हार्दिक स्वागत करते है दोस्तों, आज का हमारा टोपिक है, जवाँ दिखना है तो रात को लगाई, ये ग्रेलू नाइट क्रीम फ्रेंड्स, आज हम आपको एक ऐसी ग्रेलू क्रीम को बनाने की विदी के पारें बताएंगे जो आपके चेहरे पर एक ऐसा आकर्शन लाती है, जिससे आप अपनी उमर से कहीं अधिक जवान और खुबसूरत लगने लगते हो तो इस क्रीम को बनाने की विदी के बारे में जानने के लिए देखते रही हमारी ये वीडियो लेकिन अगर आपने अब तक हमारे इस यूट्यूब चैनल वनस्पती दर्सन और फायदे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को बिना समय गवाए सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पर हम सभी उपायों को प्रैक्टिकली करके बताते हैं ताकि आप भी उन्हें बनाकर उप्योग मिलाकर इस्तेमाल कर सको दोस्तों अनेक ऐसे लड़कियां और लड़के हैं जो खुद को जवान दिखाने या अपनी ढलती उमर को चुपाने के लिए अनेक तरह के कैमिकल युक्त पदार्थों का परियोग करते हैं किन्तु आप तो जानते ही हो कि इन कैमिकल युक्त उत्पादों से शरीर को कितना नुक्सान पहुंचता है लेकिन अब आपको चिंता करने की ज़रूद नहीं है क्योंकि आज हम आपको गरिलो चुजों से एक ऐसी क्रीम बना कर दिखाएंगे जो ना सिर्फ आपको जवान रखेगी बलकि आपके चेहरे को सवस्त भी बनाये रखती है लेकिन ध्यान रहे कि इस क्रीम का उपयोग आपको रात को सोते वक्त ही करना है नाइट मिल्क क्रीम को बनाने के लिए आवशक सामगरी एक चमच दूद की मलाई, एक चमच गुलाब जल, एक चमच जैतून का तेल और एक चमच ग्लिश्रेन सबसे पहले आप एक चमच दूद की मलाई ले लें उसमें एक चमच गुलाब जल एक चमच जैतून का तेल और एक चमच ग्लिश्रीन मिलाएं अब इन चारों सामगरी को मिलाकर एक क्रीम तियार करें आप इस क्रीम को एक सुरक्षित डब्बे में रख लें और रोजाना रात को सोने से पहले इसका इस्तिमाल करें ये क्रीम आपके चेरे को नई रंगत देती है चेरे के दाग दबो को दूर करती है और तवचा को जवान दिखाने और सुच रखने में बहुत अच्छी मायनी जाती है तो आज इस क्रीम को बनाएं और इसका लाब उठाएं फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल न भूलें ताकि बाके जुरुतमंद व्यक्ति भी इस वीडियो में बताएं उपाएं का लाब उठा सके थैंक्यो फॉर वाचिंग आव वीडियो फैंड्स ठार्षार वीडियो में घर वीडियो पॉर वीडियो फैंड्स